Hello everyone and welcome in my channel Cocktails and Mocktails. Yes, I am here once again in front of you to show you another recipe, another cocktail. तो आज जो मैं बनाने वाला हूँ वो है screwdriver. This is another very famous cocktail and it's with a very minimum ingredients. इसके लिए बहुत ही simple ingredients लगता है और ये बहुत ही famous cocktail है. ये बहुत easily और बहुत fast आप बना सकते हैं खुद के लिए घर पे या फिर कुछ गेस्ट के लिए जो आप घर में इनवाइट किए हैं. इसका एक छोटा सा हिस्ट्री है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, शायद आप लोग को जानकर अच्छा लगेगा. लाइक फ्रॉम वेयर दिस स्क्रूड्राइवर नेम केम एंड हाउ इट हैज बीन नेम्ड स्क्रूड्राइवर. इन अराउंड 30s देयर आर पायलट्स जो फ्लाई करते थे एंड दे वांट टू कंज्यूम सम बेवरेज, अल्कोहलिक बेवरेज, बट विच इज नॉट अलाउड. तो वो लोग क्या करते थे, वो लोग तब ऑरेंज जूस का कैन कैरी करते थे अपने साथ और उसमें वो लोग थोड़ा सा वोडका मिला देते थे और उसको, सबसे मजेदार बात है, उसको वो लोग स्टर करते थे स्क्रू ड्राइवर से. यस, तो वहीं से इसका नाम आया है स्क्रू ड्राइवर. फ्रॉम देयर दिस पर्टिकुलर कॉकटेल नेम्ड एज स्क्रू ड्राइवर. उसका नाम फेमस होते रहा, होते होते अभी ये बिकम अ कॉकटेल with the name of screwdriver and it's a very famous cocktail. So this is a small history about this particular cocktail, how it has been named. So चलिए शुरू करते हैं आज का ड्रिंक. The ingredients are very less. इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं लगता है. इसमें खाली आपको लगता है जो है lot of ice और लगता है vodka and orange juice. That's it. एकदम simple item है, simple ingredients है, बनाने में बहुत आसान है, पीने में बहुत अच्छा लगता है. So let's start. Today I am going to prepare screwdriver for you all. Okay. So पहले मैं इसके लिए यूज कर रहा हूँ वोडका. तो दिस इज द वोडका, स्मर्नफ वोडका मैं यूज कर रहा हूँ. इसको चाहिए आपको 1.5 ounce. 1.5 ounce वोडका मैं आपको दे देता हूँ इधर पे ग्लास पे, आप देख लीजिए. और उसके बाद बाकी हम लोग शुरू करेंगे जो धीरे धीरे देना पड़ेगा. ये हो गया 1.5 ounce ऑफ वोडका. नाउ आई विल गिव द आइसेस. दिस इज ऑरेंज जूस. इसको थोड़ा सा हम स्टर कर लेते हैं. और अभी इसको थोड़ा हम लोग गार्निश करते हैं आपको सर्व करने के पहले. चलिए थोड़ा गार्निश किया जाता है. ये हो गया कॉकटेल नैपकिन. अभी क्या हुआ, मैंने ऑरेंज को, फ्रेश ऑरेंज को, मैंने इसको थोड़ा इसका पील को काट के मैं इधर पे बिठा दिया. उसके ऊपर आई एम कीपिंग दिस ग्लास. और बाकी जो इसका छिलका है उसको मैं इधर से राउंड करके काट देता हूं. काट के मैं इसको इधर पे बिठा देता हूँ. और एक तो स्लाइस मैंने लिया हुआ हूँ इसको कवर अप करने के लिए. With a piece of 1 cube of orange.
लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, इसका जो आपका स्किन है ऑरेंज का, उससे हम थोड़ा स्प्रिंकल कर देंगे फॉर गुड अरोमा। वेरी गुड फ्लेवर। सो यू कैन हैव सी, आप देख सकते हैं ये बन गया आपका स्क्रू ड्राइवर। आप आराम से इसको घर में बना सकते हैं खुद के लिए, या फिर आप डेफिनेटली किसी गेस्ट को बुलाते हैं घर में तो यू कैन गिव अ सरप्राइज एंड यू विल बी अ सेंटर ऑफ अट्रैक्शन ऑफ देयर पार्टी। आई एम टेलिंग यस। तो देखते हैं ये कैसे बना है अभी। सो लेट्स टेक अ सिप, तो मैं आपको बता पाऊंगा कैसे बना हुआ है। Wow, it's very juicy. The flavor of the orange is coming out, which gives you a very refreshing energy. With that, pungent taste of the vodka, वो भी आ रहा है बहुत बढ़िया से। दोनों मिला के, दोनों का फ्लेवर मिला के, टेस्ट मिला के, it's really very refreshing. Try it at home और ज़रूर मेरे को बताइएगा कैसा बना और कैसा लगा। मैं इंतज़ार करूँगा आपका कमेंट्स का। और एक बात तो बताता ही हूँ, फिर बताऊंगा, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, हिट द नोटिफिकेशन बेल आइकन फॉर नोटिफिकेशन पर्पस, लाइक एंड शेयर, ताकि ये और लोग भी देख पाए और बना पाए और एंजॉय कर पाए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड हैव अ वेरी हैप्पी वीकेंड।